अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं कैसर खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल यूनिवर्सल ऑटो मेंटेनेंस। व्यूवर्स, मेरी आज की वीडियो Corolla GLI XLI के मतलब है। ये 2010 मॉडल से लेके 14-15 मॉडल तक इनके सस्पेंशन सेम कंडीशन का होता है और इसमें कंप्लेन है जब ड्राइव करें रफ रोड में या ऑफ रोड पे तो सस्पेंशन के अंदर से नॉकिंग साउंड आती है। व्यूवर्स, इसके ऊपर मैंने ये सारी वीडियो बनाई है और मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा कि इसकी आवाज़ कहाँ से किस जगह से आती है और क्यों आती है, इसको हम कैसे रिपेयर करते हैं। इसके लिए हमारी वीडियो एंड तक देखें। व्यूवर्स, ये गाड़ी है अब इसको चेकअप कर दिया है, इसका व्हील खोल रहा हूँ। दूसरी साइड का व्हील है, ये इसका सस्पेंशन है। इसमें सबसे पहले ये टाई रॉड एंड ओपन करूँगा। टाई रॉड एंड ओपन हो गया, उसके बाद जेड लिंक है। ये भी खुल गया है व्यूवर्स। अब दूसरी साइड से ये दूसरी साइड का भी खुल दिया है। ये दूसरी साइड का टाई रॉड एंड है। व्यूवर्स, ये नीचे से इसका बॉल जॉइंट है। बॉल जॉइंट लोअर कंट्रोल आर्म के साथ लगा होता है, जिसके नीचे से 3 बोल्ट हैं। ये तीनों बोल्ट खोल के इसको अलग कर लेंगे ताकि इसके सस्पेंशन का ये जो नीचे क्रॉस मेंबर है, ये पूरी क्रॉस मेंबर असेंबली खोलनी पड़ेगी, क्योंकि इसके स्टीयरिंग बॉक्स के अंदर स्टीयरिंग रॉक असेंबली है जो उसके अंदर आवाज़ है। तो उस स्टीयरिंग रॉक असेंबली को खोल कर ये क्रॉस मेंबर पूरा खोल कर उसको नीचे उतारेंगे। ये सामने जो देख रहे हैं ये सारे इसके बोल्ट हैं। ये सारे बोल्ट इसके ओपन होंगे। ये स्टीयरिंग असेंबली के ऊपर वाला बोल्ट है। ये इसके इंजन के रियर फाउंडेशन के बोल्ट्स नीचे से जो खुलते हैं। अभी इसके सारे बोल्ट खुल चुके हैं। ये नीचे से इसको मैंने जैक लगा दिया है। अब इसको बाहर निकालूंगा। व्यूअर्स, ये मुकम्मल क्रॉस मेंबर समेत स्टीयरिंग रॉक असेंबली ओपन हो चुकी है। इसको मैंने नीचे निकाल लिया है। ये आप देख सकते हैं, ये मुकम्मल असेंबली है। अब इसको ओपन करेंगे क्रॉस मेंबर के साथ से। व्यूअर्स, ये बाहर आ चुकी है। अब इसको चेक करेंगे इसके अंदर मसला क्या है, क्योंकि आवाज़ इसके अंदर से आ रही थी। ये इसका रॉकेट है एक साइड का, ये दूसरी साइड का। स्टीयरिंग बूट को ओपन किया। व्यूअर्स, ये आप देख सकते हैं स्टीयरिंग रैक एंड को ओपन किया है। ये इसके अंदर का रैक है। ये दूसरी साइड से इसको खोल रहे हैं। व्यूअर्स, ये इसके इसके अंदर बुश होता है, यहाँ पे टेफलॉन बुश होता है और इसके नीचे बेरिंग आता है। ये इसको बाहर निकाल लिया है। ये इसकी ऊपर वाली सील है। ये सील को बाहर निकालने के बाद अब इसका वर्म बाहर निकालेंगे। ये इसकी लाक है नीचे। ये लाक इसकी निकल चुकी है बाहर। ये इसको बाहर निकाल लिया। व्यूअर्स, ये इसके बैरिंग की दूसरी साइड जो आगे से घिस गया है, ये नीचे इसका बैरिंग है। बैरिंग टूटा हुआ है और ये इसका जो वर्म है इसकी आगे वाली जगह ख़राब हो चुकी है। अब इसको वेल्ड करके लेथ मशीन के ऊपर इसको दोबारा से बनाएंगे। ये इसको वेल्ड कर दिया है।
क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा प्ले आ चुकी थी जब रफ़ रोड के ऊपर ड्राइव करते थे, तो इसकी वजह से स्टीयरिंग के अंदर नॉकिंग साउंड पैदा हो रही थी। यहाँ पे इसका बुश आता है, ये भी बहुत ज़्यादा लूज़ है। इसके अंदर नया बुश लेथ मशीन के ऊपर नया बुश बनाकर इसमें डालेंगे। अभी मैं आपको बुश दिखाऊंगा इसके अंदर से निकाल कर। व्यूअर्स, ये इसका बुश है, ये टेफ्लॉन बुश आता है। इसको लूज़ होने की वजह से स्टीयरिंग एक साइड पे जब काटते थे तो उसकी वजह से नॉकिंग साउंड अब पैदा हो रही थी। अब ये इसका नया बुश इसमें डाल रहे हैं, ये लेथ के ऊपर इसका नया बुश बना रहे हैं। व्यूअर्स, ये इसका बुश तैयार हो चुका है, जो बिल्कुल परफेक्ट इसके ऊपर आ रहा है। ये इसका टाई रॉड एंड इसके पास से खोल रहे हैं। अब इसके अंदर नया बुश प्रेस करके लगा रहे हैं। अब जिस अंदर की आगे की साइड जो वेल्ड की थी उसको ये टूल लगाकर बेरिंग के साथ बराबर करेंगे ताकि इसकी प्ले ख़त्म हो जाए। व्यूअर्स, ये परफेक्ट तैयार हो चुका है। अब ये इसका रेकेंड है, जिसको चेक किया है कि अगर ये लूज़ है तो इसको चेंज करें, लेकिन ये परफेक्ट अपनी जगह ठीक है। अब ये इसका नया बुश, नया बेरिंग बिल्कुल फ्री होकर डाल चुका है इसमें। व्यूअर्स, ये इसका रॉक रॉड जो है थोड़ा सा डैमेज था, इसको ग्राइंडर के ऊपर सेट कर रहे हैं ताकि नए बुश में इसके अंदर चलने में आसानी पैदा हो और स्टीयरिंग स्मूथ काम करे। अगर इसको इसी जगह छोड़ देता तो दूसरा बुश भी ख़राब हो जाता। ये देखें, ये परफेक्ट हो चुका है। बुश इसके अंदर बिल्कुल स्मूथली मूव कर रहा है। अब ये बुश की ऊपर वाली साइड है जो इसकी बाहर वाली बॉडी के अंदर फिट होगी। यहाँ पर इस जगह पे इसके अंदर से सफाई कर रहे हैं ताकि पुरानी ग्रीस और कचरा जो भी है इसके अंदर से निकल जाए। ये इसका नया बुश इसके अंदर फिट हो गया है। व्यूअर्स, ये आप देख सकते हैं बेहतरीन तरीके से परफेक्टली अब काम कर रहा है। जो इसके अंदर प्ले थी वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। ये इसमें अब नई ग्रीस डाल रहे हैं जो इसको चलने में ग्रीस की वजह से इसको मूवमेंट में बहुत ही इजी हो जाएगा और काम भी स्मूथली करेगा। व्यूअर्स, ये इसका बेरिंग और नया वर्म जो इसके आगे से हमने वेल्ड करके बनाया था ये इसके अंदर फिट कर दिया है। अब ये इसके ऊपर लॉक डाल रहे हैं ताकि ये बाहर ना निकले। व्यूअर्स, ये इसका बेरिंग है जिसको ग्रीस करके डाल दिया हमने और ये इसके ऊपर इसकी नई सील आ गई है। ये सील इसकी ग्रीस को रोकने के लिए होती है ताकि ग्रीस इससे बाहर ना निकले और इसके अंदर कचरा ना जाए। ये इसका रेकेंड दोबारा से हमने फिट कर दिया इसके अंदर। व्यूअर्स, ये इसका एडजस्ट होने की जगह यहाँ से इसको एडजस्ट करते हैं इसको कितना टाइट रखना है कितना लूज़ रखना है। ये इसका एडजस्ट वाला नट है। इसके अंदर ग्रीस लगाना ज़रूरी है ताकि मूवमेंट में आसानी रहे। ये इसके बूट जो फटे हुए नहीं थे हमने वही दोबारा से इस्तेमाल किए हैं। व्यूअर्स, अब
कंप्लीट करके अब इसको मैं दोबारा गाड़ी में फिट कर रहा हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये दोबारा क्रॉस मेंबर के ऊपर लगाकर इसको मैंने गाड़ी के अंदर फिट कर रहा हूँ। ये दोबारा से इसके बॉल जॉइंट्स इसके लोअर कंट्रोल आर्म के साथ लगा रहा हूँ। ये नीचे से इसके बॉल जॉइंट के नट लगा रहे हैं। व्यूअर्स, अब इसकी तकरीबन तमाम फिटिंग मुकम्मल होने वाली है। ये जो इसके बोल्ट्स वगैरह ये सारे हम टाइट कर रहे हैं इम्पैक्ट रेंच के साथ, ताकि काम स्पीड से और जल्दी ख़त्म हो। व्यूअर्स, अगर ये रैक एंड असम्बली ये पूरा रैक असम्बली अगर आप नया डालेंगे तो ये वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव पड़ेगी। अगर इसको इस तरह से रिपेयर करके डालें तो इसमें बहुत कम खर्च आता है और परफेक्टली काम करती है और नई से ज़्यादा अच्छा काम करती है। इसलिए हम इसको रिपेयर करते हैं, जिससे कस्टमर को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। ये आप देख सकते हैं, इसकी सारी फिटिंग मुकम्मल हो चुकी है। आप इसके व्हील लगा रहे हैं। व्यूअर्स, अब अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसको लाजमी शेयर करें और लाइक करें। हमारी हौसला अफजाई के लिए कमेंट्स के ज़रिए हमसे रब्ता भी करें, ताकि हम मज़ीद बेहतर तरीके से काम कर सकें। अगर आपको किसी और गाड़ी के मुताल्लिक़